Very good morning, standard 5th. Here I have came with the English subject with lesson number 20. It's a poem, short poem, lesson number 20. If you have textbook in front of you, then come to page number 51. Only one mother. The topic is lesson number 20, only one mother. This is a short poem that I will explain you in short. Okay, see, this is your poem, only one mother. First, let me read the poem. 100 of stars in a pretty sky, 100 of shells on a shore together, 100 of birds that go singing by, 100 of lambs in a sunny weather, 100 of dewdrops to greet and down, 100 of bees in a purple clover, 100 of butterfly on the lawn, but only one mother that wide world over. And who is the poet? जॉर्ज कोपर. ओके, तो ये पोएम सुन के आपको समझ में ही आ रहा है कि ये पोएम किसके बारे में बताया है. दैट इज ओनली फॉर योर मॉम, फॉर योर मदर. व्हाट वी थिंक अबाउट आवर मदर. अभी सब बच्चों के लिए उसकी माँ प्यारी होती है, ये तो सबके लिए है, ठीक है ना. तो एक माँ के बारे में ये क्या, एक बच्चे ने क्या ये बताया है, क्या डिस्क्राइब किया है, वो हम देखेंगे. अब देखो, 100 ऑफ स्टार्स इन अ प्रिटी स्काई. प्रिटी स्काई में बहुत सारे स्टार्स होते हैं, सुंदर सुंदर, बहुत छोटे छोटे हमको ट्विंकलिंग स्टार्स दिखते हैं, बराबर. 100 ऑफ शेल्स ऑन अ शोर टुगेदर. बहुत सारे शेल्स आपको कहाँ पे मिलेंगे? शोर में मिलेंगे, जो एक साथ रहेंगे. सी शोर बोलते हैं ना, नदी के किनारे या समुद्र के किनारे, वहाँ पे 100 ऑफ शेल्स रहते हैं. 100 ऑफ बर्ड्स दैट गो सिंगिंग बाय. बहुत बहुत डिफरेंट टाइप ऑफ बर्ड्स रहता है जो सिंग करके एक जगह से दूसरे जगह में माइग्रेट करते हैं. 100 ऑफ लैम्प इन अ सनी वेदर. बहुत सारे लैम्प झुंड बना के सनी वेदर में जाते हैं या मिलते हैं. 100 ऑफ ड्यू ड्रॉप टू ग्रीट द डॉन. बहुत सारे, जब रेन होती है तो आपने देखा रहेगा, जब बारिश होती है तो बहुत सारे पानी एक साथ झड़ती है. इवन ड्यू ड्रॉप, जब सुबह ठंडी के टाइम में आप सुबह सुबह उठोगे तो ग्रास में सब लीव्स के ऊपर ड्यू ड्रॉप्स रहता है. तो ये एक दो नहीं रहता है, बहुत सारा रहता है. 100 ऑफ बीज इन अ पर्पल क्लोवर. बहुत सारे बीज जो है वो पर्पल क्लोवर के ऊपर रहते हैं, और सब चीज़ जो है बहुत ब्यूटीफुली नज़र आता है. मीन्स द पोएम सेज द नेचर इज़ सो ब्यूटीफुल कि ये सारी चीज़ हमें, हमारे नेचर को एक साथ ब्यूटी देता है. 100 ऑफ बटरफ्लाइज ऑफ अ लॉन, ऑन अ लॉन. बहुत सारे बटरफ्लाइज गार्डन के ऊपर भिनभिनाते रहती है. बट ओनली वन मदर दैट वाइड वर्ल्ड ओवर. अभी ये सारे चीज़ों में 100 स्टार्स, 100 शेल्स, 100 बर्ड्स, 100 लैम्स, 100 ड्यू ड्रॉप्स, 100 बीज, 100 बटरफ्लाइज. ओके, ये सारे खूबसूरत चीज़, ये सारे चीज़ों को मिला के जो हमारी माँ रहती है, वो अकेली ही हमारे लिए पूरी वर्ल्ड साबित करती है. एंड दैट्स रियली वेरी ट्रू. ये आपको भी पता है, ठीक है ना. सारी दुनिया खूबसूरत लगे, लेकिन जहाँ पे आपकी माँ रहती है या आप मॉम के साथ रहते हो तो आप अपने आप को फ्री समझते हो, या अपने आप को, आपका फुल टाइम जो है बहुत अच्छी तरीके से पास हो जाता है. ठीक है, कुछ भी रहा तो आप घर पे किसको बोलते हो? आपको चोट लगती है, आपको भूख लगती है, आपको
कहीं जाना रहता है या आपको कुछ चाहिए रहता है तो एवरीथिंग यू आस्क टू योर मॉम ओनली, ठीक है। अगर आपके डैडी से भी कुछ लेना रहता है, डैडी के पास कुछ बोलना रहता है तो आप डायरेक्ट नहीं जाते हो, आप क्या करते हो, आप अपने मॉम को बोलते हो और मम्मी को बोलते हो कि वो डैडी के पास बोले, राइट। तो ये पोएम वही बता रहा है कि ये पोएट यही बोल रहा है कि सारी चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें एक साइड में और उसकी माँ एक साइड में। So let me explain you in English also. So what does the poet says? The poet says that there are 100 of stars in a pretty sky. जो sky में है वो 100 of stars वहाँ पे दिखाई देती है, and 100 of shells together on a shore. There are 100 of birds that go singing by here and there, and hundreds of lambs that is roaming around in a sunny weather. Even there are 100 of dewdrops that can be seen during dawn, and 100 of bees in a purple clover patch. Understood? Now 100 of butterflies can be seen roaming on the lawn. But what does the poet want to say? That for a child there is only one mother, that is what? That makes her or his for a whole world. Okay, what does the poet say in last? The poet says that for a child there is only one mother in a world, whole world. Understood? So the poem is really very pretty. Again I am repeating the poem for you. 100 of stars in the pretty sky, hundreds of shells on a shore together, hundreds of birds that go singing by, hundreds of lambs in a sunny weather, hundreds of dewdrops to greet the dawn, hundreds of bees in a purple clover, hundreds of butterflies on the lawn, but only one mother that wide world over. Understood? So students, you have to write this poem 2 times in your book. You have to learn, you have to by heart the poem, and you have to write short notes on your own mother. This is your homework. Understood? You have to write short notes on your mother. That can be of 1 paragraph, it will do. Even you can write 2 paragraphs. So this is homework for today. Again I will come with a notes of a same lesson. Till then, take care. Goodbye.